पहला डेट का ये है मेरे यार ये दुकान जरा नजदीक है। अभी अचानक हमारे घरों पे पानी आ रहा है, मेरे पीछे पीछे है, जल्दी करो। Sakana. जरा इनको बताए मेरे को काका खैर दे उर्दू पश्तो के ज्यादा है पानी पख्तो के औरते पख्तो ढेर ज्यादा ऊपरी और नुकसान हम कहीं आओ कर दाव को दे और तो नुकसान कहीं गवर तरह से कैमरामैन जरा इधर पानी दिखाइए, ये बिल दिखाएं, उधर से ले लो, उधर से भी ले लो ना। फिर हुकूमत को चाहिए ये पानी जो है ना ये हमारे से, लेकिन बारिश ज़्यादा हुई है इसी वजह से पानी भी ज़्यादा आया है। और मेरे भी और मेरे दिखाए मैं स्थल को पीछे घर में आ रहा हूँ। कोई परवाह नहीं। जब ज़्यादा पानी आता है पूरा वाला की रे उड़े थी देखे कोई ना थी लेना बहुत ना बड़ा जब ज्यादा बारिश होती है तो ज्यादा पानी आता है। जरदारी का बच्चा मुर्दाबाद। बारिश बहुत ज़्यादा हुई है, अल्लाह खैर करे। ये मौसम आगे भी है, ये पानी आ रहा है, दिखाएं जरा वेयर को दिखाएं। पश्तो में मिसाल है हमारे यहाँ पहले चारे बख्तवर के ही, तो मैंने अपने दरख्तों पे पानी छोड़ा है। देखिए ये मेहनत करनी पड़ती है। हाँ ये खान साहब का विजन है, पानी ज़ाया नहीं कर रहे हैं। जरदारी का बच्चा का कहना है कि वो पानी ज्यादा है हमारे मुल्क में।